क्या हो रहा है? ये देखो, और वो कितनी देर ये देखो पीने के पानी की टंकी में कूद रहे हैं बंदर, और यही नीचे घर वाले पी लेंगे पानी। ये पीने की नहीं होगी, ये पीने की तो ढकी मिलती है, ढकी ये वाली होगी। और फिर कितनी देर तक अंदर चले जाते हैं यार ये, वो देखो वो कितनी डुबकी लगाएगा अंदर। अरे वो देखो अंदर ही है अभी तक। ओ क्यूरी, अरे बाप रे, कितनी देर बाद निकला है। अब वो तो अभी अंदर ही है। देखो वो अंदर ही है अभी, ओ ये आया है। क्यूरी।